नमस्कार। आज स्वास्थ्य क्रांति के इस लाइव संवाद कार्यक्रम जो कि हम लोग हर मंगलवार संध्या 8:30 बजे से लेकर के 9:30 बजे तक करते हैं, उसमें आप सभी का स्वागत है। इस कार्यक्रम के तहत आज हम लोगों का विषय है जिसके ऊपर हम सब विचार साझा करेंगे और आपके सवाल भी लेंगे। आमतौर पे पाए जाने वाली सीजनल में बुखार और खांसी का विषय इसलिए चुना गया क्योंकि हमने डायबिटीज़ के ऊपर और आपको बात करें बीपी के ऊपर, खान पान, जीवन शैली, सब के ऊपर चर्चा कर चुके हैं और सबकी चीज़ें मैंने बहुत विस्तार से आप सभी के सम्मुख रखी हैं। लेकिन ये एक ऐसा विषय है जिसमें बहुत सारे लोग बहुत सारी जानकारियाँ चाहते हैं, क्योंकि लोगों का ये रुझान होता है कि आप अगर बुखार के बारे में चर्चा करें तो बहुत आम भी लक्षण है, आम चीज़ है जिससे छोटे बच्चे से लेकर बूढ़े बुजुर्ग तक बहुत हद तक इससे इफ़ेक्ट होते हैं। और दिक्कत ये होती है कि हम सभी को पता नहीं होता कि हर बुखार में ज़रूरी नहीं कि आप एंटीबायोटिक खाएं, कोई भी एंटीबायोटिक हो, जबकि आपको पता है कि आप सभी बुखार के चलते पैरासीटामोल तो खाना जानते हैं, लेकिन पैरासीटामोल खाने के अलावा क्या आपको एंटीबायोटिक खानी है या नहीं खानी, इसका आपको बिल्कुल भी इल्म नहीं होता। आमतौर पे आप दवाई की दुकान पर जाएं अगर डॉक्टर से नहीं दिखाएं, और आप जाने के बाद सीधे उनसे बोलते हैं कि बुखार के लिए दवाई दी जाए। दवाई देने के चलते होता ये है कि आपको एंटीबायोटिक्स फ़ायदा करें तो अच्छी बात है, ना भी करें, वायरल हो तो खुद ब खुद ठीक हो जाए। लेकिन इस एंटीबायोटिक्स का अगर साइड इफ़ेक्ट आपको हो जाए तो न सिर्फ आपकी किडनी, आपकी लिवर, बल्कि हो सकता है कि फ्यूचर के लिए आपका एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस भी कर जाए। ये रेजिस्टेंस इतना खतरनाक हो सकता है कि आगे के आने वाले समय में आपको एंटीबायोटिक्स बिल्कुल काम ना करे और एंटीबायोटिक्स के जगह आपको इंजेक्टेबल लेना पड़े, यानी इंजेक्शन से आपका इलाज संभव हो पाए। तो कोशिश क्या करनी चाहिए, हम क्या ऐसा कर सकते हैं कि पता लग पाए कि कैसे एंटीबायोटिक्स कब चाहिए, एंटीबायोटिक्स कब नहीं चाहिए, क्या ये वायरल बुखार है या ये डेंगू का लक्षण है, क्या कर सकते हैं ऐसा। हम लोग आम लोग हैं, जिनके पास मेडिकल क्षेत्र की जानकारी नहीं, या जो लोग इतने सक्षम नहीं कि डॉक्टर के पास जाएं हर बुखार को दिखाने हेतु। अगर आप जा सकते हैं तो ज़रूर जाएं, एक परामर्श लेना कभी ख़राब नहीं हो सकता, या एक कंप्लीट ब्लड काउंट या DCTLC कराना कभी ख़राब नहीं हो सकता। पूरी कोशिश ये करनी चाहिए कि जब आपको फीवर आए तो आप अपने खुद को एनालाइज करें, फीवर के लक्षणों को देखें, पहचानें कि क्या आपको बुखार आ रहा है तो आपके पेशाब में जलन है, क्या आपको बुखार आ रहा है तो उसमें ठंड वाली थरथराहट है, ठंड लग रहा है, आपकी पूरी बॉडी थरथरा रही है, क्या आपको बुखार आ रहा है तो आपके सर में दर्द है, सर दर्द के अलावा क्या आप बेहद कमज़ोर और पूरे बदन में दर्द है, क्या बुखार के साथ आपको उल्टियाँ आ रही हैं या अत्यधिक गैस की समस्या है, आपको बुखार आ रहा है तो बुखार के अलावा क्या लक्षण है जिससे आप बुखार को चिन्हित कर सकते हैं। ये सब खुद से सवाल और अपने नज़दीकी लोगों से सवाल पूछना बेहद ज़रूरी है। अब अगर आपको बुखार आया, आपने पैरासीटामोल लिया, अगर आप 60 किलो के ऊपर हैं तो 650 मिलीग्राम लेना प्रेफर करना चाहिए। 500 वाला लोग जनरली लेते हैं, लेकिन 500 काम नहीं करता। अगर आपका बुखार आया, आपने पैरासीटामोल लिया, आप 3 टाइम खाए, 4 टाइम खाए, आपका बुखार उतर रहा है, फिर हो रहा है, उतर रहा है, फिर हो रहा है, तो व्याकुल मत होइए। आप अगर कराना चाहते हैं तो अपना CBC करा लीजिए। CBC कराने से आपको ये पता लगेगा कि क्या ये बुखार बैक्टीरियल है या ये बुखार वायरल है, क्या आपके प्लेटलेट्स कम हो रहे हैं, जैसा कि डेंगू में, चिकनगुनिया में, बहुत सारी बीमारियों में हो सकता है, वो भी वायरल मैनिफेस्टेशन है। तो बेसिक जांच यानी CBC से आप ये जान पाएंगे कि आपको एंटीबायोटिक्स लेना है या नहीं लेना। अब हम कैटेगराइज कैसे करते हैं बुखार को, तो बुखार को कैटेगराइज करने के लिए उसके टाइमलाइन या अवधि का ड्यूरेशन बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको कितने दिन से बुखार आ रहा है। अगर आपको 2 से 4 दिन से बुखार आ रहा है तो हो सकता है ये एक्यूट फीवर, आपका न्यूमोनिक सर्दी खांसी है, तो हो सकता है आपको वायरल हो। वायरल निमोनिया भी होता है, बैक्टीरियल निमोनाइटिस या निमोनिया भी हो सकता है। तो आपको जानना है कि कितने दिन से बुखार आ रहा है। अगर 2 या 3 दिन से आ रहा है तो आप कुछ मत लो। खांसी है, सर्दी है, गले में खराश है तो गर्म पानी से या बीटाडिन गार्गल डाल करके आप गागल करो। बिना एंटीबायोटिक्स के आप सिर्फ और सिर्फ पैरासीटामोल 3 टाइम लो, सुबह, दोपहर, शाम, या 6 घंटे पे भी 4 टाइम। 60 किलो से ऊपर वजन है तो 650 मिलीग्राम का आप ले सकते हो, आप एडल्ट हो तो। और साथ ही साथ आप
कोई ना कोई एक दवाई, जैसे कॉम्बिनेशन की दवाइयाँ आती हैं, फिनाइलेफ्रीन है, कैफीन है, जो आपके सर दर्द, बुखार, जो कोल्ड एंड कफ हो जाता है, स्नीजिंग, छींक आती है, उसके लिए हेल्प करती है। जैसे सुमो कोल्ड, सॉल्विन कोल्ड, बहुत सारे ऐसे कोल्ड वाले एक साथ कॉम्बिनेशंस आ रही हैं, आप वो ले सकते हो। बेसिकली हमें ये देखना होता है कि कोई ऐसी दवाई बुखार के समय ना लें जिससे हमारा प्लेटलेट्स अगर टूट रहा हो तो और ज़्यादा टूटने लगे, जिस दवाई से फ़ायदे की जगह हमें नुकसान होने लगे, हमारी और क्षति हो जाए, तो ऐसे एंटीबायोटिक से दूर रहिए। अगर आपका बुखार आ रहा है, आपको ठंड लग रही है, बहुत कमज़ोर हो, उल्टियाँ हो रही हैं और ये बुखार आपको 10-15 दिन की अवधि से आ रहा है जा रहा है, तो हो सकता है कि 15 दिन से या 10 दिन के आसपास का बुखार जो स्टेप लैडर पैटर्न फॉलो करता हो, यानी वो बढ़ता हो, फिर 1-2 दिन स्थिर रहता हो, फिर बढ़ता हो, फिर स्थिर रहता हो, स्टेप लैडर पैटर्न। तो ऐसा बुखार हो सकता है कि आपको टाइफॉइड का सूचक हो, जिसको एंट्रिक फीवर भी बोलते हैं। साथ साथ आपको काफ़ी ज़्यादा गैस बनेगा और आपको उल्टियाँ भी हो सकती हैं या उल्टी की तरह हो सकता है। तो ये आपका 10 या 12 दिन का बुखार टाइफॉइड का लक्षण हो सकता है, जो दूषित खान पान और पानी से होता है। इस तरह के बुखार में आप टाइफी डॉट टेस्ट करा सकते हो। टाइफी डॉट टेस्ट IgG IgM होता है। अगर इसमें IgG पॉजिटिव है तो यानी पास्ट पॉजिटिव को दिखाएगा, IgM पॉजिटिव यानी प्रेजेंट पॉजिटिव यानी एक्यूट टाइफॉइड फीवर। विडाल टेस्ट के बनिस्पत अगर आप टाइफी डॉट टेस्ट कराते हो फीवर के लिए, टाइफॉइड का अगर आपको शक है, तो ये टेस्ट आपके लिए बहुत कारगर साबित होगा। बहुत बार विडाल पास्ट पॉजिटिव को दिखाता है, मिसलीडिंग होता है। बहुत सारे लोग विडाल को पॉजिटिव मानते हुए एंटीबायोटिक्स देते हैं, जिसका फलसमा ये होता है कि अगर प्लेटलेट्स कम है तो प्लेटलेट्स और कम होती हैं और पता ये चलता है कि टाइफॉइड तो था ही नहीं। इसीलिए विडाल के भरोसे टाइफी डॉट पे भरोसा करना ज़्यादा कारगर है। साथ ही साथ एंटीबायोटिक्स अगर आपका IgM टाइफी डॉट पॉजिटिव आए तो 7 से 9 दिन, 9 से 11 दिन आप आराम से एंटीबायोटिक्स सुबह शाम टैबलेट ले सकते हो। हमेशा ये याद रखना चाहिए कि हम लोग बहुत शॉर्ट टर्म क्विक रिस्पॉन्स के लिए दौड़ते हैं। इंजेक्शंस पानी चढ़ा लो, ये कर लो। इसका सबसे बड़ा साइड इफ़ेक्ट ये होता है कि पानी चढ़वाना और इंजेक्शन लगवाना बस ये नहीं कि आप गए, लगवा लिया, आप तुरंत ठीक हो गए। पानी चढ़ाना, इंजेक्शन लगवाना आपके हार्ट के ऊपर, आपके किडनी के ऊपर, आपके लिवर के ऊपर तुरंत प्रेशर डालता है, क्योंकि हर चीज़ जो आपके अंदर जाएगी ये तीनों जगह से प्रोसेस हो सकती है। आपके किडनी, आपके लिवर, यही 2 मेन ऑर्गन्स हैं जो एक्सक्रीशन का काम करते हैं। तो कृपया करके इस रबो रुबाब में, इस हो हल्ले में, इस जल्दबाजी में ना रहें। इवन मुझे टाइफाइड हो गया है तो मैं सुबह शाम इंजेक्शन लगवाऊँ, जोन का लगवाऊँ, सेफ्ट्रियाजोन जो भी लगवाऊँ 1 ग्राम का, उसमें तुरंत ठीक हो जाऊँगा। बाकी ऐसा नहीं है। टैबलेट से भी आप पूर्णतः स्वस्थ हो सकते हो। एक फुल कोर्स खाना ज़रूरी है। टाइफाइड अगर आपको साबित हुआ है, खान पान में बेहद परहेज़ रखिए, तेल मसाले से एकदम दूर रहिए। पपीता, बीटरूट वगैरह जो भी आप खा सकते हैं जो आपके लीवर को ठीक रखे, वो कर सकते हैं, क्योंकि एक रिकरेंट फीवर होता है टाइफॉइड। हो सकता है कि टाइफॉइड ठीक हो करके कुछ दिनों बाद, कुछ हफ्ते बाद आपको फिर से हो जाए। तो अपने खान पान को केवल और केवल घर तक सीमित रखिए। अगर घर पे RO का पानी है तो बहुत बढ़िया, बाहर का कहीं भी नॉर्मल पानी मत पीजिए। बॉटल्ड अगर ना हो, RO का ना हो तो मत पीजिए। अगर खान पान बाहर खाते हैं तो खान पान बाहर मत खाइए अगर आपको टाइफाइड हो चुका है या आपको लग रहा है कि हो रहा है। केवल और केवल घर का खाना खाइए, वो भी बिना तेल और मसाले का। 15 से 20 दिन तक ये चीज़ कीजिए, आपका टाइफाइड पूर्णतः स्वस्थ होगा। ढेर सारा पानी पीजिए, ऐसी चीज़ें खाइए जिसमें प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा हो, जिससे आपका लीवर भी कारगर काम करे, जिससे आपका टाइफाइड ठीक रहेगा। जैसे मिल्क, एग्स, ये आप ले सकते हैं, दूध या अंडा वगैरह खा सकते हैं, दाल पी सकते हैं, जिससे आपको प्रोटीन का सोर्स मिलता रहेगा। तो ये बात हो गई टाइफाइड की। अब बात आते हैं कि अदर वायरल। तो वायरल बुखार में जैसे डेंगू या चिकनगुनिया, सबसे आम तौर पे देखते हैं कि हम लोग प्लेटलेट काउंट काफ़ी कम होने लगता है। अगर शुरुआती दौर में प्लेटलेट काउंट आपका लग रहा है कि 1.5 लाख या 1.5 लाख से कम है आपके CBC की रिपोर्ट में, तो आपको चौकन्ना होने की ज़रूरत है। सारे एंटीबायोटिक्स बंद करके अगर आपको चलाना है तो आप प्लेटलेट बढ़ाने वाली दवाइयाँ, आमतौर पे बोले तो कैरिका पापाया एक्सट्रैक्ट जो मार्केट में है आप ले सकते हैं। हिमालय का प्लाटेंजा है, आप ले सकते हैं। कैरीपिल है, आप कैरी पापा, CB काउंट, बहुत सारे ब्रांड, बहुत सारे नेम, आप कोई भी ले सकते हैं। इन गोलियों को 7 से 10 दिन चलानी होती है जिससे प्लेटलेट काउंट बढ़े। कोई भी ऐसी चीज़ ना खाएं। अगर आप इकोस्प्रिन लेते हैं, अगर आप
कोई और एंटीबायोटिक ले रहे हैं, सब कुछ स्टॉप कर दीजिए। कोई ऐसी चीज़ मत खाइए कि प्लेटलेट और टूटे जिससे। आप सीधे का सीधा पैरासीटामोल 650 mg अगर 60 किलो से ऊपर है तो खाइए, और सिर्फ बुखार आए तो पैरासीटामोल ही खाइए। अपने अंदर पानी का मात्रा बढ़ा दें। अगर ज़्यादा से ज़्यादा फ्लूइड लीजिए आप, इतना फ्लूइड कि आपको 2.5 से 3.5 लीटर के आसपास पानी, खासकर अगर ORS लेते हैं इलेक्ट्रोल पाउडर मिलाकर, तो बहुत ज़्यादा राहत दे सकता है आपको। क्योंकि हर एक वायरल इन्फेक्शन का एक साइकिल होता है, 5 से 7 दिन, 7 से 9 दिन, और इसके बाद ये इन्फेक्शन स्वतः शरीर के प्रतिरोधक क्षमता के द्वारा हटाया जाता है। तो कोशिश कीजिए कि अपने आप को 5 से 7 दिन तक पूर्णतः स्वस्थ रखने के लिए पैरासीटामोल लीजिए, प्लेटलेट बढ़ाने वाली 7 या 10 दिन की दवाइयाँ लीजिए, और साथ ही साथ ज़्यादा से ज़्यादा आप ORS पीजिए। अगर आपका BP मेंटेन रहा, पानी प्रचुर मात्रा में रहा, आपके फीवर के लिए पहले से पैरासीटामोल दे रहे हैं और प्लस प्लेटलेट आपके बढ़ रहे हैं, तो आपका अपने आप फीवर धीरे धीरे 3 से 5 दिन में कम हो जाएगा और पूरी तरह आप स्वस्थ हो जाएंगे। तो डेंगू से कोई घबराना नहीं है कि आपको डेंगू हो गई है या डेंगू हुआ तो मैं बहुत परेशान हूँ, जानलेवा है। हाँ, अगर आप इग्नोर करते हैं तो जानलेवा है। दूसरी बात, अगर आपके प्लेटलेट्स कम हैं तो आपको रेस्ट करना चाहिए। आप एक्सर्शन नहीं ले सकते कि आप इधर भी जा रहे हो उधर भी जा रहे हो, आप नॉर्मल काम कर रहे हो, आपके प्लेटलेट्स कम हो रहे हैं, इसका मतलब कि आप स्ट्रिक्टली रेस्ट करो, अगले 3 से 5 दिन आराम करो। जब आप स्वस्थ हो जाओ तभी आपको जाना चाहिए किसी भी और चीज़ को करने के लिए, डेली काम के करने के लिए। अब अगर आपको फीवर आए जो कि 14 दिन से ज़्यादा हो, खांसी हो, और आपको लगे कि भूख बिल्कुल भी नहीं लग रही, वज़न भी कम होने लगे, तब आपको अपना एक्सरे ज़रूर कराना चाहिए। हो सकता है कि बुखार जिसमें ठंड लगे, बुखार बहुत ज़्यादा ना जाए, 100 से कम ही रहे, भूख बिल्कुल ना लगे, वज़न कम होने लगे, रात में पसीने ज़्यादा आने लगे, ये सारे लक्षण आपको टीबी की तरफ ले जा रहे हैं। एक एक्सरे कोई बड़ी जांच नहीं, अपना डिजिटल चेस्ट का एक्सरे करा सकते हैं PAV, और उससे आप जान पाएंगे कि कहीं कुछ दिक्कत तो नहीं। अगर कफ आ रहा है, खकार आ रहा है, तो बलगम की हर सरकारी अस्पताल में स्पुटम AFB जांच होती है निःशुल्क, आप उससे करा सकते हैं। कभी शक में नहीं जीना चाहिए, अपनी मर्जी से दवाइयाँ नहीं लेनी चाहिए। बहुत बार उसके फ़ायदे से ज़्यादा उसका नुकसान होता है, और नुकसान जब तक मालूम चलता है तब तक बहुत लेट हो चुकी होती है। तो हमने जाना कि फीवर के लिए टाइफॉइड, डेंगू को कैसे चिन्हित करें, क्या इलाज करें, कैसे बचें। डेंगू में एक और बात गौर करने लायक है, जो दवाइयाँ बनी इन सब में पपीता है, पपीता का एक्सट्रैक्ट है लीफ का, तो बहुत अच्छा कारगर है। मुझे खुद भी हुआ था आज से 3-3.5 साल पहले। मैंने कुछ नहीं किया, पपीता के पत्ते को पीस करके, उसे छान करके, उसमें थोड़ा सा हनी या मध डाल करके, शहद डाल करके, क्योंकि वो बहुत कड़वा होता है, एक बड़े बड़े कटोरे में पिया, सुबह दोपहर शाम। ऐसा मैंने 5 दिन तक लगातार किया। मुझे कोई भी मेडिसिन की पैरासीटामोल के अलावा ज़रूरत पड़ी नहीं। मेरा प्लेटलेट 3 ही दिन में 2 लाख के ऊपर चला गया, जो घट करके 80,000 पे आ गया था। तो ये बहुत कारगर है पपीता का पत्ता, आप सभी पी सकते हैं, और ढेर सारा पानी भी पीना चाहिए। जिस भी तरह का फीवर हो आपको पानी ज़रूर पीना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा। कभी भी ये ना सोचिए कि आपका बुखार मतलब ये बुखार दूसरे को तुरंत हो जाएगा। ये मत सोचिए आपका बुखार मतलब कि आपको एंटीबायोटिक्स खाना है। ये सारी सोच आपको और परेशान करेंगे, आपके घर वाले को भी बेहद परेशान करेंगे। बुखार हो तो उसे इग्नोर मत कीजिए। एक CBC टेस्ट कराने में आपका कोई कुछ भी नहीं जाता, आप आराम से करा सकते हैं। बहुत हर जगह उपलब्ध जाँच है, कहीं भी आपके घर के आसपास कोई अच्छा ऑथेंटिक लैब है, आप आराम से जाँच करा सकते हैं। तो हमने सबसे कॉमन कॉजेज़ जाने बुखार के, जो इस सीज़न में हो रहा है, चाहे आपको मलेरिया हो, डेंगू हो, टाइफॉइड हो या निमोनिया हो, ये सब है। मलेरिया के लिए आप मलेरिया एंटीजन टेस्ट जो होता है आप करा सकते हैं, किट का टेस्ट है, आप आराम से। मलेरिया में 2 से 3 दिन दवाइयाँ चलती हैं, बहुत ज़्यादा मलेरिया परेशान नहीं। लेकिन मलेरिया के लक्षण है ठंड आके बुखार आना, बुखार के साथ बदन में बेहद दर्द, कमज़ोरी हो जाना, बिल्कुल उठा ना पाना, ये सारी चीज़ें मलेरिया का लक्षण है। तो आप मलेरिया का भी टेस्ट, अगर ऐसे लक्षण हैं, आपको फीवर आ रहा है, काफ़ी ज़्यादा कटकटाहट है, कपकपी है, ठंड लग रही है, तो आप मलेरिया एंटीजन टेस्ट करा के जान सकते हो। पेशाब में जलन है, पेशाब में आपको बार बार पेशाब करते समय बेहद दर्द हो रहा है या जलन है, हो सकता है आपके पेशाब में इन्फेक्शन हो, UTI हो। इसके लिए आप सिंपल अपने यूरिन का रूटीन माइक्रोस्कोपी करके आप पस सेल्स देख सकते हैं है या नहीं है। अगर आपको पस में इन्फेक्शन है, यूरिन में इन्फेक्शन है, पस सेल्स
ज़्यादा है तो फिर आपको कल्चर करा करके मेडिसिन स्टार्ट करनी चाहिए। आइडियल कल्चर की रिपोर्ट 48 से 72 घंटे में आ जाए, ताकि आप इस पोजीशन में हो कि कौन सी एंटीबायोटिक चलानी आप जान पाओ। उस केस में भी आपको पानी बहुत ज़्यादा पीना है। जितना आप पानी पियोगे उतना ज़्यादा जो इकोलाई है या जो भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन आपके यूरिनरी ट्रैक्ट से फ्लश आउट होगा। तो बहुत मायने रखता है कि आप कितना पानी पीते हो, चाहे वो बुखार हो, वो टाइफाइड के कारण हो या वो आपके यूटीआई के कारण हो। अब हम आते हैं बुखार के चर्चा के अलावा जो आज का दूसरा मुख्य मुद्दा या मुख्य विषय था, वो था खांसी। तो खांसी के ऊपर अगर मैंने पहले भी काफ़ी सेशंस किए हैं, लेकिन आजकल की जो खांसी है मुख्यतः ये एलर्जिक खांसी है, जो सडन मौसम के बदलाव या वायु में आर्द्रता की बदलाव, ह्यूमिडिटी की अचानक हुए बदलाव के चलते हो रहा है। हम लोग बहुत ज़्यादा सेंसिटिव अगर एलर्जिक हैं तो ये काफ़ी आम तौर पे देखा जा रहा है, जो कि पिछले 1 से 1.5 महीने में मानसून के बाद से काफ़ी बढ़ा है। अगर आपकी खांसी सूखी है तो ऐसा नहीं कि घर जाके बेनाड्रिल मंगा लिए, दुकान से पी लिए घर जाकर, वैसा नहीं करना चाहिए। हमेशा खांसी के लिए आपको कफ सिरप की ज़रूरत हो ज़रूरी नहीं है। अगर खांसी में बलगम आ रहा है, बलगम पीला है, हो सकता है उसमें इन्फेक्शन हो चुका हो, आपको एंटीबायोटिक लेनी पड़ सकती है। अपना सीवीसी टेस्ट कराइए। अगर बुखार भी है, अगर आपकी खांसी सूखी है, कभी कभार खखार आ रहा है, वो पीला नहीं उजला है, हो सकता है कि आपको इस्नोफिलिक कफ हो, ट्रॉपिकल पल्मोनरी इस्नोफिलिया हो। अगर ये शाम में ज़्यादातर आती है, सुरसुराहट लगती है, लगता है कि गले से साएँ साएँ या चोएँ चोएँ की आवाज़ें आ रही हैं, ये सारी चीज़ें हो सकता है कि आपको रात में बढ़ जाएं, खासकर सोते समय सुरसुरी हो जाए। ये चीज़ें आपको टीपीई या ट्रॉपिकल पल्मोनरी इस्नोफिलिया हो सकता है। इस तरह के खांसी को खास करके इस मौसम के दौरान देखा गया। क्यों? क्योंकि इस्नोफिलिक मैनिफेस्टेशंस बढ़ जाते हैं इस मौसम के दौरान। और जब आप सेंसिटिव हो, आप एलर्जिक हो धुएं से, धूल से या किसी प्रकार के अन्य चीज़ों से, तो इस तरह की झिकझिक वाली खांसी, चिड़चिड़ी खांसी बहुत ज़्यादा होगी। हमेशा लगेगा कि गले में कुछ अटका है, सुरसुरी की तरह लगेगा। कफ करोगे तो थोड़ा सा खकार आएगा, ज़्यादा आएगा नहीं। इसमें आप कितने भी कफ सिरप पियो, आराम पूरा नहीं मिलेगा। आपको अपनी सीबीसी टेस्ट करा के, एसिनोफिल काउंट टेस्ट करा कर, हो सकता है कि अलग दवाइयाँ इस्नोफिल की लेनी पड़े, जैसे डाइएथाइल कार्बामाजिन है, हेट्राजान के नाम से आता है, डीईसी फोर्ट के नाम से आता है, डेक फोर्ट के नाम से, बहुत सारे ब्रांड्स के अलग अलग नाम हैं। आपके वज़न के हिसाब से ये दवाइयों का कोर्स, दवाइयों का डेली डोज चलेगा। और 10 से 12 दिन ये दवाइयाँ अगर आप पूरा ले लेते हैं तो बिना कफ सिरप के भी आपका ये चिड़चिड़ा वाला, शाम के समय बढ़ने वाला खांसी पूर्णतः ठीक हो सकता है। दूसरी बात, अगर आपकी खांसी ऐसे है जिसमें आपको लग रहा है कि खांसी में हमेशा कुछ ना कुछ गले में फंसा है, कुछ निकल नहीं रहा, पूर्णतः आप कोशिश कर रहे हो लेकिन कुछ भी नहीं निकल रहा, खूब कोशिश करने के बाद एकदम सलाइवा की तरह, बोलते हैं पेन की तरह, एकदम हल्का सा कुछ आता है लेकिन फिर भी आपका गला क्लियर नहीं होता, ये खांसी आपको 10 से 12 दिन या 12 दिन से भी ज़्यादा, 2 से 4 हफ्ते या 1.5-2 महीने से है, कम हो जाती है फिर बढ़ जाती है, कितने भी कफ सिरप पियो ठीक नहीं होती। ये खांसी आपके पोस्ट नेजल ड्रिप के चलते भी हो सकता है। पोस्ट नेजल ड्रिप यानी जो भी नेजोफेरिंक्स है, नेजोफेरिंक्स के बाद नीचे आए ओरोफेरिंक्स के तरफ, तो ये जो पीछे के तालू का हिस्सा है, इसमें हो सकता है कि आपका खखार जो नेजल सिक्रीशन हो वो जम रहा हो और वो क्लियर ना हो पाने के चलते आपके गले में बार बार ट्रिगर करे, जिसके चलते आपको खांसी आए लेकिन आप उसे क्लियर ना कर पाओ। उसमें कोई भी एंटीबायोटिक्स नहीं चलती, सिर्फ और सिर्फ आपको नेजल स्प्रे, फ्लूटिकाजोन, एजालास्टिन, एक 10 से 15 दिन, 15 से 20 दिन के आसपास 2 से 3 हफ्ते का स्प्रे चलता है। सुबह शाम स्प्रे को लेना होता है और अपने आप आपकी खांसी ठीक होने लगती है। तो हर खांसी का इलाज कफ सिरप को ज़रूरी नहीं है। बेवजह आज भी ऑन रिसर्च ये तथ्य मौजूद है, जो भी रिसर्च हुए हैं, कि 60 से 70% लोग कफ सिरप बेवजह लेते हैं। क्यों? क्योंकि उन्हें तुरंत आराम चाहिए। कफ सिरप का स्टेज तब आता है जब आपकी खांसी सच में आपको कफ सिरप पीने के लिए मजबूर कर दी हो। शुरुआत में ही हम ओवर द काउंटर जाके कफ सिरप लेते हैं,
हमें पता नहीं होता कि हमें कैसा कफ सिरप लेना चाहिए, क्या एलर्जिक खांसी है कि उसमें लिवोसेट्रिजीन होना चाहिए, एम्ब्रोक्सोल के साथ गुएनोफिसिन हो, क्या वो खांसी एलर्जिक के साथ साथ इन्फेक्टिव भी है, एक्सपेक्टोरेंट है या नहीं है। हम जाते हैं दवाई दुकान, बोलते हैं, और दवाई दुकान वाला क्या सुना क्या सोचा वो एक दे देता है, और हम पीते रहते हैं, 1 फाइल 2 फाइल, फिर ना ठीक हो और या बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, हम परेशान हो जाए, तब जाते हैं डॉक्टर के पास। तो सेल्फ मेडिकेशन अगर नॉलेज के साथ की जाए तो बेहतर है, लेकिन अगर विदाउट नॉलेज की जाए तो आपके खांसी से लेके बुखार तक को नासूर बना सकता है, बेहद परेशान कर सकता है आपको। तो कोई भी चीज़ व्यापक तौर पर सोचकर आप सभी करें, यही उम्मीद है। और हमेशा की तरह मैं एक बात ज़रूर बोलूँगा कि बहुत सारे सवाल आते हैं, बहुत सारे लोग बहुत सारी चीज़ें पूछते हैं, मैं भी पूरी कोशिश करता हूँ कि उन सबका जवाब दूँ इस पूरे सेशन में, और बहुत बहुत संभव होता है, बहुत बहुत संभव नहीं हो पाता। तो जिनके लिए नहीं हो पाता, आप अपने क्वेश्चंस, अपने सवाल मैसेंजर्स के थ्रू, मेरे पर्सनल पेज पे डॉक्टर अभिषेक रंजन के पेज पे भी मैसेज के थ्रू, या इस प्लेटफॉर्म पर मैसेज के थ्रू दे सकते हैं। और जैसा मैंने बताया आपको, व्हाट्सअप नंबर मैंने सबके साथ शेयर किया था, हर ब्लड रिपोर्ट, हर चीज़ मुझे आती है, मैं आप सभी को भेजता हूँ। व्हाट्सअप नंबर हमारा जो आप सभी के लिए ओपन रहता है 24/7, वो व्हाट्सअप नंबर है 790-311-7654। यस, 790-311-7654। ये व्हाट्सअप नंबर से आप कोई भी इन्फॉर्मेशन लेना चाहो आप ले सकते हो। ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन, आपको क्या लक्षण है, क्या दिक्कत है, अगर संभव हुआ, ऑनलाइन पॉसिबल हुआ तो मैं आपको ज़रूर मदद करता हूँ। लेकिन अगर ऑनलाइन पॉसिबल नहीं हुआ, आपको ज़रूरत पड़ी कंसल्टेशन की, आपकी एग्जामिनेशन की मुझे, तो मैं ज़रूर कोशिश करूँगा कि आपको पूरी की पूरी डिटेल्ड एड्रेस, हर चीज़ प्रोवाइड कर पाऊँ उस व्हाट्सएप के नंबर के थ्रू, ताकि आप सारे लोग जल्द से जल्द स्वस्थ हो पाओ। आपकी स्वास्थ्य मेरे लिए ज़रूरी क्यों है? एक, अगर कोई भी इंसान स्वस्थ रहे तो वो बस स्वस्थ खुद के लिए या खुद के परिवार के लिए नहीं होता, वो एक स्वस्थ इंसान पूरे समाज के लिए बहुत बहुत लाभदायक है। कैसे? एक स्वस्थ इंसान के पास अपने कैपेसिटी से परफॉर्म करने का 100% क्षमता है। लोग करें ना करें, क्या करें, वो अलग बात है, लेकिन क्षमता है। अगर एक निरोगी इंसान 100% की जगह 90% से भी अपने कैपेसिटी से परफॉर्म करे, तो आपकी सोसाइटी, आपका समाज, आपका प्रदेश, आपका देश, सब कुछ बहुत ऊपर चला जा सकता है, बहुत ज़्यादा डेवलप कर सकता है। तो स्वास्थ्य का रोल डेवलपमेंट में उतना ज़्यादा है जितना आजकल की सरकारें भी नहीं समझ पाती और लोग भी नहीं समझ पाते। इसीलिए मैं इस ऑनलाइन स्वास्थ्य क्रांति के मुहिम के तहत पूरी कोशिश करता हूं कि सटीक जानकारी, सही जानकारी और लोगों को स्वस्थ रखने में मेरे ज्ञान से, मेरे तजुर्बे से और मेरे खुद से जितना बन पाए, मैं पूरी दिल्ली कोशिश करता हूं कि आपको हर मंगलवार कुछ ना कुछ अच्छी बातें बताऊं, कुछ ना कुछ सटीक और सही जानकारियाँ दूं, जिससे आप सभी स्वस्थ रह सकें। मेरा परिवार बहुत बड़ा है, बहुत सारे लोग हैं, पूरे समाज के लोग हैं। सबको हार्दिक नमस्कार, और आप सभी की आशीर्वाद से ही हर प्रयास, हर चीज़ संभव है और हर चीज़ में सफलता मिलेगी। वो चाहे ग्रामीण स्वास्थ्य क्रांति हो, या वो पूरे बिहार प्रदेश में फैलने वाली क्रांति हो, या कल पूरे देश में फैलने वाली हमारी स्वास्थ्य क्रांति हो। इस प्रयास के लिए मैं 100% कटिबद्ध हूँ और हमेशा रहूँगा। आप सभी का स्वास्थ्य कुशल रहे, आप सभी का साथ, आशीर्वाद, प्यार और स्नेह मिलता रहे, यही कामना, यही आशा है। जय हिंद, जय स्वास्थ्य क्रांति।